क्या हो गया? पता नहीं, गाड़ी बंद हो गई अपने आप, कुछ समझ नहीं आ रहा। चला के बैठे हुए थे तुम इतनी देर से? हाँ, स्मोक निकला थोड़ा सा, पता नहीं क्या दिक्कत है, गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही है। अब पता नहीं कुछ जलने का सा स्मेल आया। नई गाड़ी में क्या चलेगा? पता नहीं यार, यही नहीं समझ आ रहा नई गाड़ी में क्या दिक्कत आया। आप लोग वेलकम टू द न्यू व्लॉग। अभी हम जा रहे हैं कम्युनिटी सेंटर कुछ काम से। हेलो गाइस, थोड़ा सा काम था बैंक में, बैंक का काम निपटा करके थोड़ा सा मार्केट का काम है, तो वो करते हैं और फिर मैं आपसे मिलता हूँ। तो मेरा बैंक का काम हो गया, अभी अपनी थोड़ा सा सामान लेना था वो करते हैं। और गर्मी तो भाई साहब, गर्मी में बाहर निकलना भी एक टास्क है। चलो अपना थोड़ा सा मार्केट का काम निपटाते हैं। ये क्या हुआ? क्या हो गया? पता नहीं, गाड़ी बंद हो गई अपने आप, कुछ समझ नहीं आ रहा। चला के बैठे हुए थे तुम इतनी देर से? हाँ, स्मोक निकला थोड़ा सा, पता नहीं क्या दिक्कत है, गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही है। अब पता नहीं कुछ जलने का सा स्मेल आया। नई गाड़ी में क्या चलेगा? पता नहीं यार, यही नहीं समझ आ रहा नई गाड़ी में क्या दिक्कत आया। है कोई आसपास मैकेनिक? देखता हूँ किसी को। चलो फ्रेंड्स, पहले तो ये जो कार में दिक्कत हुई है इसको पहले देखते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। फ्रेंड्स, 8-9 बार कम से कम सेल्फ मारने के बाद गाड़ी स्टार्ट हो गई और हम बिना वक्त गवाए हम गाड़ी को सबसे पहले सर्विस स्टेशन लेकर के जा रहे हैं। देखते हैं गाड़ी में क्या दिक्कत आया। हमने एसी भी नहीं चला रहे हैं, इसीलिए क्या पता क्या फॉल्ट है, क्या इशू है, वहीं जा करके पता चलेगा। चलिए देखते हैं गाइस, सर्विस स्टेशन जा रहा हूँ अभी मैं गाड़ी लेकर के। गाइस, ये अच्छा था कि जहाँ पे हम थे उससे ज़्यादा दूर नहीं था सर्विस स्टेशन, सिर्फ हमें 10-15 मिनट लगे। बाकी अब बस पहुँचने वाले हैं, अंदर जाके देखते हैं कि क्या दिक्कत थी। गाइस दिखवाते हैं गाड़ी एक बार कि किस वजह से क्या प्रॉब्लम आई, फिर मैं आपको बताता हूँ, सारी जानकारी आप लोगों को दूंगा। फ्रेंड्स, हम कार लेकर के पहुँचे जीप लैंडमार्क लाइफस्टाइल की वर्कशॉप। हमने गूगल मैप्स में चेक किया तो सबसे नज़दीकी यही दिखा रहा था, तो जहाँ हमारी कार ख़राब हुई थी वहाँ से बहुत कम डिस्टेंस पे ये वर्कशॉप थी, तो हम कार लेकर के यहाँ पर पहुँचे। फ्रेंड्स, गाड़ी वर्कशॉप में मैंने लगा दी है, देखते हैं क्या दिक्कत आया है इसमें। भैया चेक करेंगे, कह रहे हैं चेक करके बताते हैं, डायग्नोज करेंगे क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है, उसके बाद बताएंगे क्या हुआ है। तो मैं आपको बताता हूँ, वेट करते हैं थोड़ा। सर पता नहीं सर, आप प्लीज़ इस चीज़ को चेक करवा दो ना एक बार, किस वजह से क्या इशू है इसमें। भैया अभी गाड़ी चेक कर रहे हैं। ये तो ठीक होगा ना वैसे अभी? इंजन एयर फिल्टर है। कूलेंट भी कम हो गया था भैया इसमें? हाँ, थोड़ा कम था। तो उसको आप पूरा टॉप अप कर रहे हो फिर? हाँ जी। ठीक है। क्या बैटरी चेक करें? वोल्टेज? हाँ, सब कुछ आ जाता है।
वोल्टेज तो ठीक होगी यार, नई गाड़ी है, नई बैटरी है। फ्रेंड्स, भैया ने बैटरी टेस्टर लगा करके हमारी गाड़ी की बैटरी की हेल्थ का स्टेटस चेक करवाया। तो बैटरी हमारी अच्छी हालत में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। नई गाड़ी है, नई गाड़ी में बैटरी का तो कोई इशू का कोई मतलब बनता नहीं वैसे भी। तो बैटरी हमारी बिल्कुल ठीक है। जो हाईवेज पे एड ब्लू मिलता है वो अलग होता है क्या भाई? वो अलग होता है। कुछ ग्रेड वगैरह का वो है क्या डिफरेंस? पता नहीं क्या क्वालिटी रहती है वो, पता पेट्रोल नहीं। पंप पे भी मिलता है ना? मिलता है, सब जगह मिलता है। पर वो डलवाना नहीं चाहिए है। बाहर से बहुत डलवा के आया, कंप्लेंट आई है वो। अरे ये 2 कैन में फुल हो जाएगा? हाँ, तो इससे फुल नहीं होएगा मुझे लग रहा है। ये होता तो यूरिया ही है ना बेसिकली? यूरिया, हाँ जी। पर आगे से मैं इसका ध्यान रखूंगा भाई। कहीं भी बाहर जाना हो ना, उससे पहले 10-12 लीटर लेकर भाई मैं अभी मार्केट में गया था, एक्चुअल में मैं गया था बैंक, फिर मैं मार्केट गया, मैंने देखा गाड़ी स्टार्ट करूँ, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। और फिर मेरे को दिखा रहा है उसमें कि 50 किलोमीटर की रेंज। फिर मैंने कई बार सेल्फ मारा, उसके बाद स्टार्ट हो गई, फिर दिखा रहा है 300 किलोमीटर की रेंज। मैंने कहा गाड़ी ले जाऊँगा सर्विस स्टेशन, पहले वर्कशॉप में चेक कराओ क्या दिक्कत है। नई की नई गाड़ी है यार, डर लग जाता है एकदम से हाँ, रास्ता कि क्या दिक्कत हो गया। फ्रेंड्स, आपको डीजल और एडब्लू इनलेट के बीच में एक छोटा सा होल दिख रहा है, ये ड्रेन होल है। अगर डीजल या एडब्लू दोनों में से कुछ भी अगर ओवरफ्लो करता है भरते वक्त, तो यहाँ से जो है ये ड्रेन होकर के नीचे से निकल जाता है। तो जीप ने छोटी छोटी चीज़ों का काफ़ी ध्यान रखा है अपनी गाड़ी में। फ्रेंड्स, मेरी गाड़ी की 5000 किलोमीटर भी कंप्लीट हो चुके थे, तो लगे हाथ मैंने गाड़ी की फ़र्स्ट सर्विस भी करा दी। फर्स्ट सर्विस जो है वो जनरल सर्विस होती है, उसमें बेसिकली जनरल चेकअप होता है। ऑयल और कूलेंट लेवल्स चेक होते हैं, एयर फिल्टर चेक होता है, टायर प्रेशर, हेडलाइट, टर्न सिग्नल, ब्रेक एंड पार्किंग लाइट्स, ऑयल फिल्टर चेक होता है। तो बेसिकली जो फर्स्ट सर्विस होती है वो एक जनरल चेकअप होता है। आपकी कार की बैटरी चेक होती है और ब्रेक फ्लूइड, वॉशर फ्लूइड, स्टीयरिंग फ्लूइड टॉप अप होता है। कार को प्रॉपर वॉश एंड क्लीन करके कस्टमर को हैंड ओवर कर दिया जाता है। तो ये चीज़ें हैं फ्रेंड्स जो हमारी फ़र्स्ट सर्विस के अंदर कवर होती हैं। आपकी कार की जो फर्स्ट सर्विस होती है वो बेसिकली एक जनरल चेकअप होता है, तो इसमें किसी तरह का कोई लेबर चार्जेस नहीं लिए जाते, ये यूजुअली फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस होती है। फ्रेंड्स, कार में डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड मैंने रिफ़िल कराया था, तो उसके चार्जेस मुझे देने पड़े। फ्रेंड्स, जो मेरे एडवाइज़र थे, इन्होंने कार को प्रॉपर डायग्नोज कराया। प्रॉपर चेकअप के बाद इन्होंने इजीली फाइंड आउट कर लिया कि कार में क्या इशू हुआ है, तो इन्होंने इशू को रिजॉल्व कराया और मैं इनकी सर्विस से काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ। सो फ्रेंड्स, गाड़ी हम वर्कशॉप लेकर गए थे और वर्कशॉप ले जाने के बाद जो हमारे एडवाइज़र थे उन्होंने गाड़ी की इंस्पेक्शन की और उन्होंने जो पता लगाया वो था मेरी गाड़ी में जो डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड था वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका था, जिसकी वजह से मेरी गाड़ी बंद हो गई थी। तो उन्होंने डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड जो है रिफ़िल किया और गाड़ी की, क्योंकि 5000 किलोमीटर के आसपास मेरी गाड़ी चल चुकी है, तो उन्होंने मेरे को एडवाइस किया कि गाड़ी की मैं सर्विस भी करा लेता हूँ, जो बेसिक सर्विस होती है 5000 किलोमीटर पे, जिसमें वो जो है मोटा मोटी अपना फ्यूल वगैरह रिफ़िल करते हैं, कूलेंट रिफ़िल करते हैं, बाकी ऑयल वगैरह चेक करके और गाड़ी वॉश वगैरह करके आपको ल्यूब्रिकेशन करके दे देते हैं। तो 5000 किलोमीटर पे जो मेरी गाड़ी की सर्विस होनी थी वो उन्होंने कर दी। और जो मेन रीज़न था मेरी गाड़ी के बंद होने का वो डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड था। फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो भी लोग BS6 डीजल गाड़ी यूज़ कर रहे हैं, डीजल जितना इम्पोर्टेंट है आपकी गाड़ी के लिए उतना ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड, क्योंकि अगर गाड़ी आपकी बंद हो गई तो गाड़ी आपकी स्टार्ट नहीं होगी।
तो आप इस चीज़ का प्लीज़ ध्यान रखें। आप अगर लॉन्ग टूर पे निकल रहे हैं, अगर आप हाईवे पे हैं या आप कहीं माउंटेन्स में हैं, आपकी गाड़ी में अगर डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड ख़त्म हो चुका है तो गाड़ी आपकी स्टार्ट नहीं होगी। तो आप जब भी अपने घर से निकले लॉन्ग ड्राइव पे तो पहले इस चीज़ को चेक कर लें कि आपकी गाड़ी में डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड सफिशिएंट है या नहीं है। अदरवाइज़ आपको वही इशू आएगा जो मेरे को आया। मैं तो दिल्ली में ही था तो मेरे को ऐसे बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई, और श्याम बाबा के आशीर्वाद से मैंने गाड़ी में 7-8 बार सेल्फ मारा तो एक बार गाड़ी स्टार्ट हो गई। तो मैं ले भी गया गाड़ी को सर्विस स्टेशन, जो मेरे घर से ज़्यादा दूर भी नहीं है। मार्केट में आए हुए थे तो मार्केट से भी ज़्यादा दूर नहीं है, तो मेरे को ज़्यादा दिक्कत इस चीज़ के लिए फेस करना नहीं पड़ा। अगर मैं कहीं बाहर होता, कहीं हाईवे पे होता या माउंटेन्स में होता तो मेरे को ज़रूर ये बहुत मेजर प्रॉब्लम बन जाता। तो आप लोग प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखें। गाड़ी में जितना इम्पोर्टेंट आपके डीजल है उतना इम्पोर्टेंट आपकी गाड़ी में डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड भी है। तो आप इसका रिफ़िल करा के रखें और इसको टाइमली चेक करते रहें।